हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। सो गाइस, एमएससी थर्ड सेमेस्टर फिजिक्स का क्वेश्चन पेपर शेयर कर रही हूँ 2021 का। क्वेश्चन पेपर का नाम है माइक्रोवेव इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट 1। तो इसमें देखेंगे सेक्शन ए में ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन दिए गए हैं, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन के एक नंबर के 10 नंबर के 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर है सेक्शन बी जिसमें 5 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर यूनिट से। फिर आगे देखेंगे सेक्शन सी देखेंगे जिसमें लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं जो 15 नंबर के 10 नंबर के क्वेश्चन होते हैं। और यहाँ पे जो है हमारा टॉपिक एंड होता है। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। थैंक यू।